अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब भाई खैर खैरियत से होंगे। आज 29 तारीख 12वां महीना 2025। आज कबूतर लेके आया था भाईजान। इन भाइयों को कबूतर दिए हैं, अल्लाह पाक इनके नसीब करे। ये सारे लड़ते हुए जो लेके आया था कबूतर, ये सारे इन भाइयों को दे दिए। ये देखो कबूतर, अल्लाह पाक इनके नसीब करे। भाईजान कोई गलत होगा हम फिर भी हाजिर हैं। माती निकला है, लकवा झोला, हम फिर भी हाजिर है भाईजान। ओके भाईजान, अस्सलाम वालेकुम।